दंडवत वंदन अनेक बार सर्वकला समरथ डोलन ते राखो प्रभु नानक दे कर हाथ फिरत फिरत प्रव आया परया तौ शरणाए नानक की प्रभ बेनती अपनी भगती लाए बाणी गुरु गुरु है बाणी बिच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कह सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे गुरबाणी कह सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे वाहिगुरु जी गौड़ी महला पंजवा आठ पहर संगी बटवारे कर कृपा प्रभ ले निवारे ऐसा हरस रमहो सब कोई सर्व कला पूरण प्रभ सोए आठ पहर संगी बटबारे कर कृपा प्रभ ले निवारे ऐसा हर रस रमहो सब कोए सर्व कला पूरण प्रभ सोए सतगुरु जुगो जुग अटल तखत चबर छत्र जी दे मालक दसां पातशाहियां जी दी आत्मक जोत समुची मनुखता दे सांझे रहवर साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह जी दी पावन पवित्र हजूरी च जुड़ बैठी गुरु रूप साध संगत जी आओ रसना दी पवित्रता वास्ते गज बज के आखो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। आप जी ने गुरमुख प्यारे सिंह साहब जी की रसना तो शब्द का मूल पाठ सरवण किया है। 196 अंक ते कथा है। गौड़ी राग दे विच पंचम पिता शहीदां दे सरताज सानू कलयुग दे जीवां नू शिक्षा दे रहे हन। उपदेश रूपी वर्खा कर रहे हन। आओ अज दा जो दिन है 1 नवंबर 1984 अज 48 साल हो गए जदों इस दिल्ली की धरती ते निर्दोष सिखां दा वड्डी गिणती दे विच जालम हकूमत ने कतलेआम किया। जिउंदिआं दे गलां च टैर पाए टैर पा के अग्गां लाईआं सिखां दे कारोबार तबाह कर दित्ते। धीआं भैणां दीआं इज्जतां सारे संगत जी लुट्टियां। इह तां सिख कौम जिहड़ी है गुरु की कृपा दे नाल सिख कौम गेंद वर्गी है। जिवें गेंद नूं जिन्ना कोई दबदा उन्ना उपर उठदी है। सो गुरु साहिब की कृपा दे नाल अज दुनिया के 205 देश ने लगभग 150 तो वध मुल्कां दे विच केशरी निशान साहिब सिखां दे झुल रहे है। ये गुरु साहिब की कृपा है। गुरु कृपा दे नाल
ਇਹ ਕੌਮ ਬਸ ਰਹੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਜ਼ਾਲਮ ਹਕੂਮਤਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਜਦੋਂ ਮੁਗਲ ਰਾਜ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕੱਟੇ ਗਏ, ਖੋਪਰ ਲਾਹੇ ਗਏ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਜ਼ਾਲਮ ਹਕੂਮਤ ਇੰਦਰਾ ਵਰਗਿਆਂ ਦਾ ਰਾਜ ਆਇਆ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਲੰਘ ਕੇ ਗਿਆ, ਭਾਈ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਾਈ ਸੁੱਖਾ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਮਹਿਤਾਬ ਸਿੰਘ ਦਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ 1984 'ਚ ਬਲਿਊ ਸਟਾਰ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ 1984 ਜੂਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਚਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹਮਲਾ ਕਰੇਗੀ ਤਾਂ ਇਹ ਮਤ ਸੋਚੇ ਕਿ ਸੁੱਖ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੌਂ ਜਾਵੇਗੀ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀਵਾਂਗੇ। ਮਰਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਭ ਨੇ ਹੈ, ਪਰ ਮਰਨ ਦੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਮਰਨਾ ਮੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਆਖੀ ਹੈ, ਮਰਨਾ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਸੂਸਾਈਡ ਕਰ ਲਵੇ ਗੱਡੀ ਥੱਲੇ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ, ਮਰ ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰ ਖਾ ਕੇ ਮਰ ਜੇ, ਕਿਹੜੀ ਮੌਤ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ? ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਰਹੇ ਆਜੂ, ਇਹਦੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਇਸੇ ਦੇ ਵੱਜਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਪੂਰਨ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਦਾ ਵਚਨ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਬਲਿਊ ਸਟਾਰ ਹੋਇਆ ਉਦੋਂ ਭਾਈ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ, ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਵਰਗੇ, ਖੁਦ ਸਰਦਾਰ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਜੋ ਕੀਤਾ ਠੀਕ ਕੀਤਾ, ਪਰੰਤੂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਮੋੜ ਆਇਆ, ਸਮੇਂ ਦਾ ਮੋੜ ਆਇਆ, ਭਾਈ ਕਹਿਰ ਸਿੰਘ ਵਰਗੇ ਯੋਧੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਣਖ ਨੂੰ ਜਗਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਟੱਠਾ ਹੋਇਆ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਖੂਨ ਉੱਤਰ ਆਇਆ। ਦੋਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ, ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਬਾਦਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਉਹ ਦਿਨ ਸੀ ਜਦੋਂ ਜ਼ਾਲਮ ਨੂੰ ਕੀਤੇ ਦਾ ਫਲ ਭੁਗਤਾਇਆ ਅਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੀ ਸਵੇਰ 1 ਨਵੰਬਰ 1984, ਅੱਜ ਪੂਰੇ 39 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਘੱਟ ਅਤੇ 40, ਚਾਰ ਦਹਾਕੇ ਦੇ ਲਗਭਗ। ਇਹ ਬੜਾ ਮਨਹੂਸ਼ ਦਿਨ ਸੀਗਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਸਵੇਰ ਇੱਕ ਖੂਨੀ ਸਵੇਰ ਹੋ ਨਿਬੜੀ ਸਿੱਖਾਂ 'ਤੇ, ਨਿਰਦੋਸ਼ ਸਿੱਖਾਂ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਈ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ। ਭਾਈ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਭਾਈ ਕੇਹਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ 1999 ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਫਾਂਸੀ 'ਤੇ, ਤਖ਼ਤੇ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਾ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸੋ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਗਲਾਂ 'ਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ। 5-7 ਹਜ਼ਾਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਲਗਭਗ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਨਾਗਪੁਰ, ਕਾਨਪੁਰ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਕੋਨੇ ਕੋਨੇ 'ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ 'ਤੇ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸੋ ਅੱਜ ਉਹ ਦਿਨ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹਨ, ਅੱਜ ਭੋਗ ਪਾਏ ਜਾਣੇ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਪਰ ਖਾਲਸੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਭਾਜੀ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 1984 ਦੇ ਦੰਗੇ ਕਰਵਾਏ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਸੁੱਖਾ ਅਤੇ ਭਾਈ ਜਿੰਦਾ ਜੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਆ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਲੋਹੇ ਦੇ ਚਣੇ ਚਬਾਏ, ਭਾਵੇਂ ਜਰਨਲ ਵੈਦਿਆ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਕਈ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਪਰ ਜੋ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ, ਉਹ ਇਨਸਾਫ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ। 4 ਦਹਾਕੇ ਲੰਘ ਗਏ ਆ। ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਵੈਰ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ,
जे कोई निर्दोष हिंदू या मुसलमान दे ते भी वार करता है, किसी निर्दोष हिंदू या मुसलमान का भी कतलेआम करता है, उत्थे भी खालसा सरबत का भला मंगता, खालसा उत्थे भी डट के हां का नारा मारता है। मजलूमा का राखा खालसे नूं बनाया, किसी भी धर्म ते दा निरादर नहीं होना चाहिंदा, किसी भी जात बरादरी दे लोकां दा निर्दोषां दा खून नहीं डुलना चाहिंदा। यही तो आप अरदास विच कहने आ, नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला। सो अरदास करिया करो सतगुरु सच्चे पातशाह तो, वड्डी कोई कचहरी नहीं, संसार दे जज दुनिया दे जज विक सकते है, गलत फैसला दे सकते हैं, पर गुरु नानक की कचहरी तो वड्डा उत्थे सचो ही सच ने बड़ा चुनबक कढ़िया जज मालिया, इस तो वड्डी कोई कचहरी नहीं, सतगुरु सच्चे पातशाह तो वड्डा कोई जज नहीं। अरदास करया करो ना जालमां नूं सतसंगत जी सख्त सजा मिले, जिन्हां ने निर्दोष सिखां दा कतलेआम किया। इस करके आओ अज उन्हां सिंघ शहीदां दी याद दे अंदर गुरबाणी दा आपां जाप करना है। खालसा पंथ दी चढ़दी कला दे लई अरदास बेनती करनी है, यह अरदास करनी है किसी मासूम दा, मजलूम दा, किसी गरीब दा खून ना डुले। विश्व शांति की कामना करनी है। इजराइल ते गाजा की लड़ाई, रूस ते यूक्रेन की लड़ाई, इत्थे भी खालसे ने, खालसा तो करदा ही है विश्व शांति की प्रार्थना, विश्व शांति होवे, किसी निर्दोषे का खून ना डुले। खालसे नूं हुक्म है शास्त्र रखण दा, पर जे कोई शास्त्रधारी हो के हथियार रख के किसी की इज्जत लुटता है, किसी गरीब का घर लुटता है, वह खालसा नहीं, वह पापी है। जिहड़ा हथियार रख के मजलूमां की रक्षा करता है, आपकी स्वय प्रोटैक्शन करता है, गुरु ग्रंथ साहिब के निंदकां नूं चटकाउंदा है, असल दे विच उही खालसा है सार संगत जी। इस करके सतगुरु महाराज सानू कलयुग के जीवां नूं गौड़ी राग दे विच पंचम पातशाह शहीदां दे सरताज, पंजवें पातशाह की शहीदी तो पहला प्रिंसीपल सतवीर सिंह लिखते हैं कि लगभग 25 सिख शहीद हो चुके सी। पहला शहीद सिख कौम दे विच भाई तारा होया गुरु नानक देव दे समय सन 1526 दे विच, जदों बाबर लाहौर ते चढ़ के आया, बाबर ने लाहौर नूं अग लाई तां भाई तारा बुझाउण वास्ते गया, बाबर दे सिपाहियां ने चुक के अग विच सुट के शहीद कर दिता भाई तारा, भाई पोपट। सो गुरु अर्जन साहब जी नूं शहीदां दा सरताज क्यों मन्निया जांदा है, क्योंकि इन्ने अकह ते असह कष्ट जालम हकूमत ने अज तक किसी नूं दित्ते नहीं। गुरु अर्जन साहब सच्चे पातशाह नूं तत्ती तवी ते बिठाया, सीस ते गर्म रेता पाया, गर्म पानी दे विच आलूआं वांगू उबालिया गया, महाराज दे शरीर नूं फिर रावी दीआं लहरां दे सपुरद कर दिता गया। कई इतिहासकारां ने लिखिया रावी दे किनारे ते पातशाह दे शरीर दा संस्कार किया गया। शहीदां दे सरताज, क्योंकि महाराज अगे ऑप्शनज बड़ियां रखियां कि तुसी जान बचा सकते हो, इस्लाम कबूल कर लवो, दो अखर मुहम्मद साहब की तारीफ दे जो तुसी बाणी रची है इहदे विच लिखदे हो, महाराज ने सब ठुकरा दित्तियां। महाराज हस पए, मनो मन सोचते हैं कि देखो एक ब्रह्म ग्ञानी नूं मौत का डर दे के डरा रहे है। पंजवां जामा ते नौवां जामा, पंजवें पातशाह नौवें पातशाह दे दादा जी लगते सी सके रिश्ते चों, पंजवें जामे च ते नौवें जामे च शांतमई शहीदी दित्ती, छेवें पातशाह ते दसवें पातशाह का रिश्ता भी दादे पोतरे का सी,
छेवें ते दसवें जामे दे विच खंडा खड़काया बैरियां दे आहू लाहे। जो दास ने इतिहास महापुरखां तो पढ़िया जा सुनिया है, बिगड़िया होया बंदा डंडे जा टंबे बिना ठीक नहीं आ सकता। जदों जालम कोई तुहानू शांतमई तरीके नाल माड़ा ना फेरन देवे, उत्थे फिर हथियार चुकना जायज है, गलत नहीं। संत जरनैल सिंह खालसा ने भी जदों 1978 च 1978 तो कम शुरू होया 1995 तक मचदी भट्ठी दे विच पूरा पंजाब सड़िया। जदों नकली निरंकारियां ने 13 सिखां नूं शहीद किया, 2 साल कानूनी लड़ाई लड़ी, अदालत ने सर संगत जी वरी कर दिता पखंडी नूं, तां फिर महापुरखां ने हथियार जिहड़े सी चुके सी। सो इस करके शांतमई की भी कोई लिमिट हुंदी है, कोई सीमा हुंदी है। आओ गुरु अर्जन देव पातशाह जिन्होंने शांतमई शहीदी दित्ती, अज तक सिख धर्म के लगभग 10 लाख के करीब शहीदियां हो चुकियां ने। सो सानू एक सिख होने ते माण होना चाहीदा है। गुरबाणी सर्वसांझी बालता का सुनेहा दिंदी है, किसी भी धर्म नू माड़ा ना कहो, किसी कौम नू, सारी कौम नहीं माड़ी होया करदी, कुछ बंदे ऐसे हुंदे है जिहड़े बाकियां नू भी बदनाम कर दिंदे है। हिंदू कौम दे विच भी ऐसे होए जिहड़े जदों अमृतसर ते अटैक होया, अमृत छक के गुरु वाले सिंह सजे ते फौज नाल मुकाबला करदे हुए शहादत दा जाम कीता। सो सारे नहीं माड़े होया करदे। अज दे दिन कई ऐसे हिंदू परिवार सी दिल्ली दे विच जिन्हां ने सिखां नूं अपने घरां दे विच रख के बचाया, सारे नहीं माड़े होया करदे। सार संगत जी, गुरु अर्जन साहिब सच्चे पातशाह की उपदेश करते ने, सरवण करो जी। वाहिगुरु जी गौड़ी महला पंजवा। पातशाह गुरु अर्जन साहिब गौड़ी राग दे विच बख्शिश करते हैं। 8 पहर संगी बटवारे, 8 पहर दिन ते रात दे 8 पहर होंदे ने, 3 घंटियां दा 1 पहर होंदा है, 24 घंटियां दे 8 पहर। 8 पहर संगी बटवारे, बटवारे दा अर्थ होंदा डाकू। 8 पहर संगी बटवारे, 8 पहर तेरे नाल आसुरी सेना है। एक तां दैवी सेना हुंदी है, शुभ गुणा रूप दैवी सेना, दया सत संतोख धर्म ते विचार, ये शुभ गुणा रूप, ये शुभ गुण हन, ये देव दैवी सेना है। एक हुंदी है आसुरी संपर्दा, राक्षसी बिरती, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार रूप आसुरी सेना। ये 8 पैर तेनू जेड़े बटवारे ने, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार रूपी डाकू चिंबड़े होए ने। जे तेरी बिरती हे मनुख सीधे पासे लगन दा यतन करदी है, बट दा अर्थ हुंदा रस्ता भी हुंदा, जे ये सुरत नाम विच लगन दा यतन करदी है, तां जेड़े काम क्रोध लोभ मोह अहंकार रूपी डाकू हन, ये इंद्रियां दे राही प्रवेश हो करके इस बिरती नूं चंगे राह तो भटका के माड़े रस्ते ते पा दिंदे है। इंद्रियां दे राही प्रवेश हो करके जिवें अखां दे राही काम प्रवेश हो गया, पराए शरीर वल देखी जाना, सो कन्नां दे राही निंदिया सुनी जानी। सो ये जिहड़े बटवारे ने ना, ये साडी सुरत जे चंगे पासे लगन दा यतन करदी है तां इंद्रियां दे राही प्रवेश हो करके साडी जिहड़ी सुरती है ओनू चंगे रस्ते तो भटका दिंदे है।
हुण इसे तरह ही हो रहा है साध संगत जी, चंगे मार्ग तो असी भटकते जा रहे हैं। सारी सारी रात फेसबुक तो देखी जावांगे, पर चार अंग श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बाणी का पढ़न दे साडे कोले समा नहीं। जे चार अंग रोजाना कर लिए एक साल दे विच सहज पाठ हो जाएगा। इंटरनेट ते पता ही नहीं किन्ना कु समा साध संगत जी आपां बर्बाद कर दिंदे आ। बनाया तो चंगे वास्ते सी, परंतु मिसयूज ज़्यादा होने लग गया। इस करके वैब साइटां दे जाल विच फस गए, वैब दा अर्थ हुंदा जाल, ऐसा जाल ने जकड़ लिया। इंद्रियां दे राही ये बटवारे प्रवेश हो करके सुरत नूं पटका दिंदे हन। जिमें होरे पखंडां वाले पासे पै जांदे आ आपां, जिमें करवा चौथ है, इहदा सिख धर्म नाल कोई भी संबंध नहीं। गुरबाणी कहती है अन्न छोड़ करे पखंड ना सुहागण ना ओह रंड। यह गुरबाणी ने कह दिता वर्त रखना। यह साइंटिफिक तौर पर डॉक्टर कहते हैं भी महीने च एक दिन वर्त रख। वर्त किवें रख? शरीर की मशीनरी नू आराम दे, एक भी दाणा तेरे अंदर ना जाए। एक महीने च तेरी मशीनरी नू शरीर की नू रैसट मिल जू। साइंटिफिक है, शरीर थोड़ा फिट रहेगा। यह साइंटिफिक तौर पर तो लाभ है, पर जे कोई बीबी कहे मैं भुखी रह के वर्त रख के पति की लंबी उम्र कर लूँ, यह नहीं हो सकता। क्योंकि गुरबाणी कहती है गण काले सब दिवस शासन है बढ़न घटन तिलसार, जीवन लोर है भरम वो नानक तेहू गवार। इस करके सिख धर्म का इन्ना कर्मकांडा नाल कोई भी संबंध नहीं। कई बीबिया नूं असी पुछया कि तुसी वर्त रखते हो किदां रखते हो, कहन लगे जी सवेरे उठ के अमृत वेले दही नाल पांच चार परौंठे छक लैने आ, उस तो बाद फिर नहीं असी सारा दिन कुछ भी छकदे। देखो साध संगत जी, ये कादा वर्त होया? फिर तो भाई बख्या जे कोई तुहानूं कुट के भी खवावे तां बना छको, क्योंकि पांच सत तां सवेरे ही छक ले। सो महाराज इहनूं कर्मकांड कहिंदे ने। बिरती साडी भटक चुकी है, होरे पासे लग चुकी है, मड़ियां मसाणां दी पूजा च लग चुकी है, मड़ियां नूं पूजे जाने आ। सतगुरु कहिंदे ने गौर मणी मट भूल ना मानै। सो इस करके बटवारे हन काम क्रोध लोभ मोह हंकार रूपी, जिहड़े इंद्रियां राही प्रवेश करके साडी सुरती नूं भटका रहे ने। अठे पहर ये सानू चिंबड़े हुए हन, कर कृपा प्रभ लै निवारी। वाहिगुरु परमेश्वर दी जे कृपा हो जाए ना, कर कृपा प्रभ ले नवारे। नवारे दा अर्थ है फिर मनुख इन्हां तों छुट सकता है, मनुख दा खेड़ा छुट सकता है। अकाल पुरख वाहिगुरु कृपा दृष्टि करके इन्हां पंजे डाकुआं तों साडा खेड़ा छुड़ा सकदे है। गुरबाणी साडा खेड़ा छुड़ा सकती है साध संगत जी। गुरबाणी अमृत वेले का जागना जे कोई जागे नित एक बढ़ेंदी यारदा दूजा साहब आवे चित। जिहड़ा अमृत वेले जाग के बाणी पढ़दा है ओहदी उम्र जरूर वधदी है अमृत वेले जागण नाल। क्योंकि किसी विद्वान ने लिखिया बैठत बारह चलत अठारह सोए जागे ओ तीस, मैथन करा चौसठ जावे क्यों ना भजै जगदीश। जदों आपां सुते होंने अपने श्वास ज़्यादा खर्च होंदे ने, तेज आउंदा है। जो जागदे आ श्वास घट खर्च होंदे आ। इस करके श्वास उन्नी आउणे ने जिन्ने परमेश्वर ने लिखे है। हुण कई ऐसे महात्मा होए दसवें द्वारे च श्वास चढ़ा के बड़ियां लंबियां उमरां कीतियां उन्हां ने। महाराज ने तो इस गल का भी खंडन किया है। सो इस करके अमृत वेला भी कई प्रकार का होंदा। एक तो रात का चौथा पहर अमृत वेला है, समय का प्रभाव ऐसा होंदा उदो सुरती जुड़ती है नाम दे विच। दो बजे लाइव चल पैंदा बंगला साहब तो माहौल ऐसा बनिया होंदा उदो बहुता महात्म
नाम जपणदा है, एकांत हुंदी है, एक सतसंग दे विच आउणा भी अमृत वेला है। यह भी अमृत वेले का आनंद तुसी माण रहे हो। अमृत वेला वह समा जिहड़ा मृत्यु तो रहत कर दे। बचपन की उम्र नूं भी सतसंगत जी अमृत वेला मन्निया, वह किवें? क्योंकि नवें संस्कार अजे पए नहीं हुंदे, पिछले भुलिया हुंदा है। जे नाम जपे तो बचपन दे विच परमेश्वर की प्राप्ति छेती हो जाती है, क्योंकि बच्चे का मन साफ हुंदा है। जवानी की उम्र नूं भी अमृत वेला मन्निया है, क्योंकि जवानी दे विच नाम जपया जा सकता है, शरीर रिष्ट पुष्ट हुंदा है। बुढ़ेपे दे विच भी जे कोई नाम जप लवे, बच्चे ब्याह ते उन्होंने जिम्मेवारियां चुक लिया तो फिर नाम जप लवे तो वह भी अमृत वेला ही मन्निया जाएगा। अमृत वेला, वेले का अर्थ समा, अमृत का अर्थ है मृत्यु तो रहत कर देवे जिहड़ा समा, वह अमृत वेला है। उन्होंने अमृत वेला कहिंदे ने। जो आप गुरबाणी का पाठ लग जाइए करन तो वह अमृत वेला ही समझना चाहिए। सतसंग दे विच आपां बैठे हाँ सारे, ये अमृत वेला ही है सतसंगत जी। इस करके आओ, अठे पैरे डाकू काम क्रोध लो मो अहंकार रूपी डाकू विरती नूं पटका रहे ने इंद्रियां दे राही प्रवेश करके। कर किरपा प्रभ ले नवारे, सतगुरु किरपा दृष्टि करन ता कि तेना डाकुआ तो खेड़ा छुट सकता है। ऐसा हर रस रमहु सब कोई। हे भाई, ऐसा हर रस, हर नाम सारे नू हरे भरे करन वाले परमेश्वर दा है। ऐसा हर रस रमहो सब कोई, जिहड़ा सारिआं दे विच रमिआ होइआ परमेश्वर है, उहदे नाम का रस लैणा कर। नाम दे विच बड़ा रस है। बाकी संसार दे जिहड़े रस ने ना, बिनसंहार ने, विषयां दा रस, पदार्थां दा रस, इह तां अल्प सुख है साध संगत जी, थोड़े समय लई हुंदा है। कुर्सी की पावर का नशा रस, पर जिहड़ा नाम का रस है सदीव काल रहण वाला है। पहली गल, हर किसी नूं नाम का रस प्राप्त नहीं हुंदा। जे यह रस प्राप्त हो जाए तां भाई मतीदास दे वांगू आरे दे नाल भी जे चीरिया जाए तां भी यह रस जिहड़ा ना बनिया रहिंदा, नाश नहीं हुंदा। इस करके हे मनुख, ऐसा हर रस रमहो सब कोए, वह वाहिगुरु परमेश्वर जिहड़ा सारिआं जगह ते रमिआ सर्व व्यापक है, उहदे नाम रूपी रस नूं चखणा कर। सर्व कला पूरन प्रभ सोए। सर्व कला, सारिआं कला संपूर्ण है वाहिगुरु परमेश्वर। सर्व कला पूरन प्रभ सोए, जिमें रामचंद्र भगवान आए त्रेते युग के 14 कलां लैके, द्वापर युग के भगवान कृष्ण आए 16 कलां लै करके, दशहरा लंघ के गया। गुरबाणी ने रावण नूं कह दिता मूर्ख, भावें वह बड़ा जपी तपी सी, उहदे विच गुण बड़े सी, पर अखीर ते आके उहनूं हंकार हो गया सी। सत संगत जी, किसी की इस्त्री नूं चुकना किधरली सियाणप है। जिन सीता आंदी डौरू बाए, डौरू बजा के लै गया चुक के। जे सीता नूं चुकना ही सीता राम नूं बंगार के चुकदा। कई रावण नूं गुरु ग्रंथ साहिब की बाणी कहिंदी आ, लंकागढ़ सोने का भया मूर्ख रावण क्या लै गया। कई रावण नूं सर संगत जी महात्मा कही जांदे आ। गुरु साहब ने गुरबाणी च मूर्ख कहा। ठीक है, उहदे विच बड़े गुण सी, उहदी भगती सी, पर कई बारी हंकार हो जांदा है। आ कई सेवा करन वाले हत्थी ते बाणी पढ़न वाले नूं हंकार होया देखे है। मैं बड़ा नितनेमी हाँ जी, मैं बड़ा अभ्यासी हाँ जी, मैं दसम की बाणी का बड़ा अभ्यासी हाँ, मैं सरबलोह की बाणी का बड़ा नितनेमी हाँ, मैं श्री गुरु ग्रंथ साहिब दियां, जिथे मैं आ गई उत्थे तू नहीं। मैं बड़ी हत्थी सेवा करदा,
मैं बड़े बर्तन मांजदा, मैं बड़ा झाड़ू मारदा गुरु घर च, जिथे मैं आ उथे तू नहीं। इस तरह रावण नू भी हंकार हो गया सी, काल पावे ना बंध लिया सी, मैनू कोई मार ही नहीं सकता। वैसे ये रावण जय ते विजय सी विष्णु भगवान दे दरबान च ही सीगे, अगे जिमें इत्थे सिंह खड़े है गुरु दरबार अगे, इस तरह ये पहरे ते खड़ते होंदे जय ते विजय दो भरा सी। ब्रह्मा दे पुत्र सनक सनंदन सनातन ते संत कुमार ये मिलन वास्ते आए विष्णु भगवान नू। ये 5 साल की उम्र रखते ने अपनी, इस तो बदन नहीं देंदे क्योंकि उस तो अगे ये समझते है भी बकार पै जाते हैं। जय ते विजय ने उन्हां नाल दुरव्यवहार किया महात्मा पुरशां दे नाल, तां सनक सनंदन सनातन ते संत कुमार ने कह दिता तुसी ऐसे हंकारी हो भगवान दे नेड़े हो करके तुहानू इन्ना हंकार है, तुसी विष्णु की पुरी च रहन दे योग नहीं, जाओ राक्षसां वाली बिरती है तुहाडी मात लोक दे विच जाके राक्षस बन के जन्म लो। जिमें भाई कीर्तिए दा पिता 9वें पातशाह दा चौर वरदार सी, चौर करिया करदा सी शोभा राम, उन्हूं हंकार हो गया सी मैं गुरु दे नेड़े रहना ते गुरु नूं चौर साहब की सेवा करदा, मेरे वर्गा किहड़ा सिख है। ये तां गुरु बचावे सार संगत जी इन्हां बकारां तों, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार तों गुरु बचा के रखे। ये ग्रस लेंदे आ बड़े बड़े तपस्पियां नूं, ते फिर एक दिन कोई बड़ा ब्रह्म अवस्था का सिख भाई धन्ना आया गुरु महाराज वास्ते राशन का गड्ढा भर के, उहदे कपड़िआं ते रेता पिया होया सी, ये देग बन रहा सी शोभा राम। वो सिख ने कहा मेरे बल्द तुर रहे आ, मैनू प्रसाद पहला दे दिओ। इन्हें कोई गौर ना करी, वो दूजे पासे हो गया हाथ उधर नू कर ले, इन्हें फिर ना कोई गौर करी। जदों अखीर भाई धन्ने ने फिर कहा मैनू प्रसाद दे दिओ, कहन लग्या बह जा क्यों रिश्म वांगू टप्पी जाना है। तां भाई धन्ना लिव वाला सिख सी, लिव वाला सिमरन वाला, इन्हें सोचा एवें कोई लिबड़े जे कपड़े पाई फिरदा कोई सधारण जै, ना जाने किस भेस में नारायण मिल जाए। किसे नू छोटा नहीं समझना चाहिदा आप तो, किसे दे कपड़िया तो किसे दे घरवार तो जज नहीं करना चाहिदा। कोई पता नहीं गोदड़ी दे विच लाल होवे। भाई धन्ना जी ने प्रसाद का किनका थले पिया सी चुक के छक लिया, कहन लग्या तू हंकारी है, गुरु का चौर बरदार होके एडा हंकार, जा तू रिछ बनेगा। फिर ये रिछ बन के आया तो 10वें जामे च महाराज ने इहदा आधार किया सीगा भाई कीर्तिए दे सामने। इस करके कई बारी हंकार हो जाता है कि मैं गुरु घर का वड्डा प्रचारक हाँ, मैं वड्डा अभ्यासी हाँ, बाकी तो एवें तुरे फिरदे है। ये कोई पता नहीं संगत विच किड्डा क पहुंचा होया कोई बैठा होवे। हंकार नहीं करना चाहिए, एक दू एक चढ़ाते हाँ, इत्थे तां चढ़दे तो चढ़दा गुरु जानदा। सो इस तरह फिर भगवान विष्णु आए, भगवान विष्णु ने पछाण लिया तां संत कुमार हन महापुरश ने, भगवान विष्णु ने क्षमा मंगी ते जय ते विजय नूं कहा तुसी बड़ी गलती कर ली है, जाओ हुण महापुरखां दा वचन अटल है, मात लोक दे विच जाओ ते राक्षस बनो, तुहाडी बिरती राक्षसां वाली होवेगी। फिर यह कहन लगे भगवान साडी कल्याण किवें होवेगी, कहन लगे मेरे हथों तुहाडा वध होवेगा। फिर सतयुग दे विच हरनाक्ष ते हिरनाकश बन के आए ते भगवान विष्णु दे अवतार ने इन्हां दा वध कीता। नरसिंह भी विष्णु अवतार सी, ब्राह विष्णु अवतार,
ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦੇ 24 ਅਵਤਾਰ ਮੰਨੇ ਨੇ, 23 ਅਵਤਾਰ ਆ ਗਏ, 24ਵਾਂ ਅਵਤਾਰ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇਗਾ। ਕਲਕੀ ਅਵਤਾਰ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਕਥਾ ਦਸਵੇਂ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਫਿਰ ਤ੍ਰੇਤੇ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਵਣ ਅਤੇ ਕੁੰਭਕਰਨ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਆਏ, ਅਤੇ ਰਾਮਚੰਦਰ ਜੀ ਕੌਣ ਸੀ? ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਅਵਤਾਰ। ਫਿਰ ਦੁਆਪਰ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਸ ਅਤੇ ਕੇਸ਼ੀ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਵੱਧ ਕਿਹਦੇ ਹੱਥੋਂ ਹੋਇਆ? ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਦੇ ਹੱਥੋਂ। ਕੌਣ ਸੀ ਉਹ? ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਅਵਤਾਰ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਰਾਵਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤ ਸੁੰਦਰ ਕੁਲੀਨ ਚਾਤਰ ਮੁੱਕਿਆਨੀ ਤਨਵੰਤ ਮ੍ਰਿਤਕ ਕਹੀਆ ਨਾਨਕਾ ਜੈ ਪ੍ਰੀਤ ਨਹੀਂ ਭਗਵੰਤ। ਉਹਦੀ ਲੰਕਾ ਵੀ ਸੋਨੇ ਦੀ ਸੀ, ਪਰੰਤੂ ਹੰਕਾਰ ਨੇ ਗ੍ਰਸ ਲਿਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਸੰਤ ਕੁਮਾਰਾਂ ਦਾ ਵਚਨ, ਫਿਰ ਰਾਮ ਜੀ ਨੇ ਉਹਦਾ ਵੱਧ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਰਾਵਣ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਕੇਵਲ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਰਾਮ ਕੋਲੇ ਸੀ। ਪਰ ਅੱਜ ਅਫਸੋਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆ ਰਾਵਣ ਨੂੰ ਸਾੜਦੇ ਆ ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਧੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਹਰ ਇੱਕ 'ਤੇ ਬੁਰੀ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਰਾਵਣ ਦੇ ਬੁੱਤ 'ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੀਰ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਭਾਈ, ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਰਾਵਣ ਮਾੜਾ ਸੀ, ਪਰ ਰਾਵਣ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਵੀ ਕੇਵਲ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਰਾਮ ਭਗਵਾਨ ਕੋਲੇ ਸੀ। ਇਹ ਅਥਾਰਟੀ ਕੀ ਆਪਾਂ ਰਾਮ ਭਗਵਾਨ ਵਰਗੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ? ਰਾਵਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਗੁਣ ਸੀ ਤਾਂ ਗੁਣ ਵੀ ਬੜੇ ਸੀ, ਪਰੰਤੂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾਤੀ, ਲੰਕਾ ਗੜ ਸੋਨੇ ਕਾ ਭਿਆ, ਮੂਰਖ ਰਾਵਣ ਕਿਆ ਲੈ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਫੇਸਬੁੱਕੀ ਵਿਦਵਾਨ ਕੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਆ? ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਮੂਰਖ, ਹੰਕਾਰ 'ਚ ਗਰਸਿਆ ਇੰਨੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ, ਅਤੇ ਜੋ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਜੋ ਗੁਰ ਕਹੇ ਸੋਈ ਭਲ ਮੰਨੋ, ਉਹ ਭਲਾ ਕਰਕੇ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਾਈ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਟਵਾਰੇ ਨੇ ਨਾ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ ਰੂਪ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਰਾਵਣ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਐਸਾ ਹਰ ਰਸ ਰਮੋ ਸਭ ਕੋਏ, ਸਰਬ ਕਲਾ ਪੂਰਨ ਪ੍ਰਭ ਸੋਏ। ਰਾਮਚੰਦਰ ਅਤੇ ਭਗਵਾਨ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ 14 ਅਤੇ 16 ਕਲਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਪਰ ਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਗੁਰਪੁਰਬ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਅਵਤਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਖੁਦ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੀ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ? ਸਰਬ ਕਲਾ ਪੂਰਨ ਪ੍ਰਭ ਸੋਏ। ਉਹ 14 ਜਾਂ 16 ਕਲਾ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਏ, ਅਨੰਤ ਕਲਾ ਲੈ ਠਾਕਰ ਚੜ੍ਹਿਆ, ਬੇਅੰਤ ਕਲਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਬੇਅੰਤ। ਸਰਬ ਕਲਾ ਸੰਪੂਰਨ ਸੀਗੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਖੁਦ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੀ, ਦਸੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਸਰੂਪ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸਾਖਿਆਤ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਰੂਪ ਹਨ। ਰਹਾਓ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਦੇ ਕੇ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਮਹਾ ਤਪਤ ਸਾਗਰ ਸੰਸਾਰ। ਮਹਾ ਤਪਤ, ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਰੂਪੀ ਸਾਗਰ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਨਾਲ ਤਪ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ ਰੂਪੀ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਤਪ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਭ ਖਿੰਨ ਮਹਿ ਪਾਰ ਉਤਾਰਨ ਹਾਰ। ਪਰੰਤੂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਨਾ, ਪ੍ਰਭ ਖਿੰਨ ਮਹਿ ਪਾਰ ਉਤਾਰਨ ਹਾਰ, ਇੱਕ ਛਿਨ ਵਿੱਚ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖਦਾ। ਕਿੰਨੇ ਪਾਪੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੇ ਪਾਪੀ ਪੁਰਸ਼ ਵੀ ਚਲਿਆ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਪਾਪੀ ਪੁਰਸ਼ ਵੀ ਮਹਾਤਮਾ ਕੋਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰੇ। ਮਹਾਤਮਾ ਉਹ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਦਿਆਲੂ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਨ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਹਾਤਮਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਅਭਿਆਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਐਡਾ ਹੰਕਾਰ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਧਾਰੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੋਡੇ ਘੋਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨਗਰ 'ਚ ਚਲੇ ਗਏ, ਇੱਕ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੇ ਵਚਨ ਸੁਣਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਜਿੰਨੇ ਸਿਰ ਮੂੰਹ ਮੁੰਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਜਰਦਾ ਬੀੜੀਆਂ ਤੰਬਾਕੂ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦ ਲਈ,
ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੀ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੰਘ ਸਜਾਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸੁਣਿਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪਾਨ ਕਰ ਲਿਆ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਥਰਮਾਮੀਟਰੇ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਔਗਣ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਫਿੱਟ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ। ਮਾੜੀ ਜੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗਲਤੀ ਕਰੀ, ਬਸ ਉਸੇ 'ਤੇ ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਸ਼ੁਰੂ। ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੇ, ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਾਈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਜਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਕਿਹੜਿਆਂ ਰੰਗਾਂ 'ਚ ਰਾਜੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਭ ਖਿਣਮ ਹੈ ਪਾਰ ਉਤਾਰਨ ਹਾਰ, ਅਜਾਮਲ ਸੀ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਪਾਪੀ ਸੀ, ਅਜਾਮਲ ਕੋ ਅੰਤਕਾਲ ਮੈਂ ਨਰਾਇਣ ਸ਼ੁੱਧ ਆਈ, ਜਾਗਤ ਕੋ ਜਗੀਸ਼ਰ ਬਾਂਸ਼ਤ ਸੋਗਤ ਛਿਣ ਮੈਂ ਪਾਈ। ਪੂਰਨ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ 'ਚ ਗਿਆ, ਪੂਰਨ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਤੇਰੇ ਸੱਤਵਾਂ ਪੁੱਤਰ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਨਰਾਇਣ ਰੱਖ ਲਈ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਨਰਾਇਣ ਨਰਾਇਣ ਕਰੀ ਜਾਈ। ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਪਖੰਡੀ, ਉਹਨੇ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਸੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਨਾ ਆ, ਮੇਰੀ ਬਦਨਾਮੀ ਕਰਾਵੇਂਗਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਬੇਸ਼ਵਾਗਾਮੀ ਹੈ। ਪਰ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਔਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ, ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਨਾਰਾਇਣ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਨਾ ਅਰ ਐਨ, ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ੁੱਧ ਬ੍ਰਹਮ ਦਾ ਸਰੂਪ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕਾਮ ਆਦਿਕ ਵਿਕਾਰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ। ਉਹ ਨਰਾਇਣ ਨਰਾਇਣ ਕਹੀ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਅੰਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਇਆ, ਜਮਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਡਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਨਰਾਇਣ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀ, ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਉਹਦਾ ਵੀ ਛੁਟਕਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੇ ਅੰਤਕਾਲ ਦੇ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜਾ ਨਰਾਇਣ ਵੱਲ ਜਿਹਦੀ ਸੁਰਤੀ ਚਲੀ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਮੋਕਸ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਏਕ ਚਿੱਤ ਜਾ ਕਿਸ਼ਨ ਧਿਆਇਓ, ਕਾਲ ਫਾਸ ਕੇ ਬੀਚ ਨਾ ਆਇਓ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਚਿੱਤ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਛਿਣ ਵਾਸਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਧਿਆਉਂਦਾ, ਕਾਲ ਦੀ ਫਾਹੀ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਭ ਖਿਣਮ ਹੈ ਪਾਰ ਉਤਾਰਨ ਹਾਰ, ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਐਸਾ ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੈ ਕਿ ਛਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪਾਪੀਆਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਅਨਕ ਬੰਧਨ ਤੋਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਹੇ, ਅਨਕ ਬੰਧਨ, ਅਨੇਕਾਂ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਬੰਧਨ ਸਾਨੂੰ ਪਏ ਨੇ। ਕਾਮ ਦਾ ਪਿਆ, ਕ੍ਰੋਧ ਦਾ ਪਿਆ, ਲੋਭ ਦਾ ਪਿਆ, ਪੰਜ ਚੋਰ ਨੇ, ਪੰਜ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇ, ਸ਼ਬਦ ਸਪਰਸ਼ ਰੂਪ ਰਸ ਗੰਧ, ਇਹ ਬੰਧਨ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ ਸਾਨੂੰ। ਇਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਬੰਧਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕੱਟ ਸਕਦੇ, ਤੋਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਹੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਨੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਕਹੇ ਮੈਂ ਕਾਮ ਛੱਡ ਦੂੰ, ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਕਹੇ ਮੈਂ ਕ੍ਰੋਧ ਛੱਡ ਦੂੰ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਜਾਣਾ। ਸਤਿਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟੈ, ਗੁਰੂ ਸਿੱਖ ਦੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟਦਾ। ਪਰ ਕਦੋਂ? ਗੁਰ ਕਾ ਸਿੱਖ ਵਿਕਾਰ ਤੇ ਹਟੈ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਵਿਕਾਰ ਛੱਡਦਾ। ਪਰ ਆਪ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡੇ ਜਾਂਦੇ, ਬਾਣੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਹੱਲ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ? ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਹੱਲ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ, ਜਿਵੇਂ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪਾਪ ਮੇਰੇ 'ਚ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਔਗਣ ਮੇਰੇ 'ਚ ਨੇ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦੇ, ਹਉ ਅਪਰਾਧੀ ਗੁਣੇਗਾਰ, ਹਉ ਬੇਮੁਖ ਮੰਦਾ, ਚੋਰ ਜਾਰ ਜੁਆਰ ਹੋ ਪਰ ਕਰ ਜੋ ਹੰਦਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਰ ਘਰਵਾਰੀ ਵੀ ਹਾਂ, ਚੋਰ ਵੀ ਹਾਂ, ਯਾਰ ਵੀ ਹਾਂ, ਅਪਰਾਧੀ ਵੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਿਮਰ ਮਰੀਦਾ ਢਾਡੀਆ, ਸਤਿਗੁਰ ਬਖਸ਼ਣ ਦਾ ਤੂੰ ਬਖਸ਼ਣਹਾਰ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਰੈਂਡਰ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਖੜ੍ਹੇ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਹੈ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਮੈਥੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਖੜ੍ਹੇ ਆ, ਮੈਥੋਂ ਨਿਤਨੇਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਥੋਂ ਵਿਕਾਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡੇ ਜਾਂਦੇ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ, ਇਹਨੂੰ ਭਗਤੀ ਦਾ ਫਲ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਲੱਗਦਾ। ਸਤਿ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਕਬੀਰ ਕੇ ਸੋ ਕੂਕੀਆ ਨਾ ਸੋਈਏ ਆਸਾਰ, ਰਾਤ ਦਿਵਸ ਕੇ ਕੂਕਣੇ ਕਬਹੂ ਕੇ ਸੁਣੇ ਪੁਕਾਰ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਾਈ ਅਨੇਕ ਬੰਧਨ ਤੋਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏ, ਅਨੇਕਾਂ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਬੰਧਨ ਹਨ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਅਹੰਕਾਰ, ਸ਼ਬਦ ਸਪਰਸ਼ ਰੂਪ ਰਸ ਗੰਧ ਰੂਪ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਛੱਡੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਹੋ ਸਿਮਰਤ ਨਾਮ ਮੁਕਤ ਫਲ ਪਾਹੇ,
पर कदों छड़े जा सकते हैं? जदों मनुख वाहिगुरु परमेश्वर के नाम नूं सिमरदा है। जदों नाम का सिमरन करेगा तां इन्हां बंधना तो छुटकारा होगा। सिमरो सिमर सिमर सुख पावो, कल कलेश तन माहे मटावो। पंज प्रकार के कलेश चंबड़े हुए ने सानू, अविद्या, आसमता, राग, द्वैश, ये कलेश चिंबड़े हुए ने सानू। पंज प्रकार दे शब्द स्पर्श रूप रस गंध पंज विषय ने, पंज चोर ने अंदर। इन्हां सारिआं तों छुटकारा किवें हुंदा है? सिमरत नाम मुक्त फल पाहे। नाम दा सिमरन करके नाम की है? कई प्रेमी पुछदे ने, एक ओंकार तो लैके 18-10-20 तक सारा नाम है, नाम है, जिथों मर्जी जप लो। जे किसी नूं प्यास लगी होवे, खूह कोले चलिया जावे, वह पुछदा नहीं पानी किवें पीना, उन्हें पीए लैना, क्योंकि प्यास लगी है ना। जिन्हों नाम जपण की प्यास लगी है, वह फिर साध संगत जी ये नहीं पुछता मैनू जुगती दसो, वह लगी रहिंदा वाहिगुरू वाहिगुरू करन। हाँ, थोड़ा प्रीक्षा तो लैंदा परमेश्वर, पर हौली हौली वाहिगुरू वाहिगुरू जिहड़ा कहिंदा है ना। राड़े वाले महापुरख वाहिगुरू वाहिगुरू करी जांदे सी, बाबा ईश्वर सिंह महाराज, संत आतर सिंह मस्कुआने वाले वाहिगुरू वाहिगुरू कहिंदे, वाहिगुरू दा ही रूप हो गए। इस करके भाई बंधन तो नहीं छड़े जा तोड़े जा सकते, अपने आप तो जीव नहीं छड़ सकता। सिमरत नाम मुक्त फल पाहे, सिमरन करके भगती करके मुक्ति का फल प्राप्त हुंदा है जी। उक्त सियानप इस्ते कछ नाही। उक्त सियानप, हे मनुख, तेरिया सियानपाणी चलनिया, सहस सियानपा लख हित एकना चले नाल। उस वाहिगुरू परमेश्वर अगे सियानपाणी चलनिया, तू अपनिया चतराइया ते चलाकिया दे नाल बंधन नहीं कट सकता। गुरु अगे तेनू सुरेंडर करना पैना, आत्म समर्पण करना पैना। रावण किन्ना सियाणा सी, चातर सी, उहदी कोई सियानप चली नहीं चली। अखीर दे विच जिहड़ा कहिंदा सी काल पावे ना बन्ध लिया, दुनिया तो जाणा पिया। इस अगे सार संगत जी, वाहिगुरू परमेश्वर दे अगे कोई सियाणप नहीं चलती, कोई अपील दलील, कोई दलील उत्थे आपां नहीं चला सकते। उक्त सियाणप इस्ते कछ नाही, कोई सियाणप नहीं चलती वाहिगुरू परमेश्वर दे अगे, कोई चलाकी नहीं चलती। कर कृपा नानक गुण गाहे। हे वाहिगुरु, हुण साडी तां कोई सियाणप जां चलाकी नहीं चल सकदी, हुण तुसीं कृपा दृष्टि करो, तुहाडे गुणां नूं गाईए सच्चे पातशाह, इह साडे ते कृपा दृष्टि करो तुसीं, असीं तुहाडे गुणां दा गायन करिए। तेरे अगे कोई जिस ठाकर से नाही चारा, कोई चारा नहीं चल सकदा, कोई दलील जां कोई सियाणप नहीं चल सकदी, कोई चलाकी नहीं चल सकदी। बस साडे ते कृपा करो, तेरे गुणा नूं गाउणा करिए। इह सार संगत जी, इस शब्द दी इत्थे समाप्ति है। सो सानू पंज ठग पंज चोर दिन रात लुट रहे है। किसी पिंड दे विच इक चोर आ जाए, सारा पिंड सौ नहीं सकदा। किसी महल्ले च चोर वड़ जावे, पर साडे शरीर रूपी पिंड च पंज वड़े होए है जिहड़े दिन रात सानू लुट रहे हन। इन्हां दे विच्चों फिर छुटकारा किवें हो? कर कृपा प्रभ लै नवारे। वाहिगुरू परमेश्वर का नाम ही इन्हां तों निवृत्ती साध संगत जी करा सकता है। सो इस करके जिन्ना भी हो सके नाम सानू जपना चाहीदा है। नाम जपे तो बिना, नाम बिना सब कूड़ गल ही होशियां, बाकी गल्लां झूठियां ने। निरा बाणा पा के कोई खालसा नहीं बनता जे अंदर बाणी नहीं होगी। बाबा नंद सिंह नानक सर वाले महात्मा कहा करते, भाई प्रचार तो ठीक है, बहुत हो रहा है, पर प्रचार करने वाले का जीवन भी तो चाहिए ना। हुण जे रास बरानी राख ते खाया घर का खेत,
जे दूजिया की खेती की राखी करता करता अपनी अंदरली खेती रूहानीयत की उजाड़ी तो फायदा की है। बड़ा प्रचार हो रहा है परंतु साडे वर्गे प्रचारकों का जीवन नहीं, बिरले प्रचारक है जिन्हों का जीवन है, तो जिहदा जीवन है वह फिर वो प्रचार का असर पैंदा है। इस करके सतगुरु कृपा दृष्टि करन, इस तरह महाराज सेवा लेंदे रहन। सारयां दा धन्नवाद, सिंह साहब जी का, होर सारे सिंह साहबाना का, दिल्ली गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के सज्जन चेयरमैन साहब, साढ़े चेयर करमसर साहब, कालका साहब भाई जसवीर सिंह जी, होर जिन्हें भी मैंबर साहबान ने, यह साध संगत जी कोई चापलूसी नहीं, क्योंकि बड़े लंबे समय तो यह साध संगत जी जुटे हुए ने सेवा दे विच, तनो मनो तनो। किते कैंप लाउणे, बच्चों नूं चंगी शिक्षा देनी, क्योंकि बच्चे पनीरी ने, कोरे कागज़ ने, जिद्दां दा लिख दोगे उन्हां दा उगड़ आवेगा। सो कार सेवा वाले महात्मा जिहड़े वड्डियां वड्डियां सेवावां निभाउंदे आ, सारयां दा धन्नवाद। कल दी हाजरी गुरद्वारा शीशगंज साहिब विखे है, होईयां भुल्लां दी करो खिमा। दो पंक्तियां पढ़ करके समाप्ति है जी। ओकत सियाणप इसते कछ नाहे, कर किरपा नानक गुण गाहे। ओकत सियाणप इसते कछ नाहे, कर किरपा नानक गुण गाहे। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।